गाइस अभी हम पहुंच चुके हैं एंड हमें पता नहीं हम कहाँ पे पहुंचे. देन ये रहा वाटरफॉल. Which waterfall it is? We don't know exactly where it is. We're gonna ask here someone and let's see. Okay guys, you can see there's a big valley behind me. Beautiful, no? To look at that waterfall. तो गाइस वो लोग हमको अंदर अलाउ नहीं करते. वो लोग का कुछ प्रॉब्लम हुआ, पता नहीं क्या प्रॉब्लम था. वो फॉरेस्ट के जो लोग थे वो लोग मना कर रहे थे अंदर जाने से. तो फिर भी हम लोग आए अंदर. इतनी दूर से आए तो कुछ फ़ायदा ही करके जाएंगे. और आप देख सकते हो वाटरफॉल. और एग्जैक्टली पता नहीं मुझे ये कहाँ पे पड़ता है. गोवा में पड़ता है या कर्नाटक में. मुझे लगता है एग्जैक्टली गोवा कर्नाटक बॉर्डर पे यहाँ गोवा कर्नाटक बॉर्डर ना या हाँ गोवा कर्नाटक बॉर्डर पे. और जब भी हमने राइट लिया था मेन रोड के पास से, जहाँ पे चेक पोस्ट वहाँ से राइट लिया था. वहाँ से आप जाओगे तो आपको व्यू पॉइंट देखने मिलेगा. वहाँ से आपको इसका व्यू पॉइंट दिखेगा. तो जैसे कि आप पहले देख सकते हो, मैं वीडियो में दिखेगा आपको. और वहाँ से स्ट्रेट आके राइट लेने के बाद विच होटल इट इज़ डेल्टा नो डेल्टा होटल. हाँ होटल डेल्टा के पास आपको पार्किंग करना पड़ेगा. वहाँ से आपको बाय वॉक आपको यहाँ पे आना पड़ेगा. यहाँ पे अंदर व्हीकल्स नहीं आते हैं. सो नियर होटल डेल्टा यू हैव टू पार्क योर व्हीकल्स एंड कम बाय वॉकिंग. सो अराउंड इट इज़ 1 to 2 kilometers समथिंग एंड यू कैन एन्जॉय द व्यू.